वो पाहिजे. सांस छोड़ो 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 मम्मी सांस. तकलीफ है. दिखाते नहीं सिर्फ. हाँ दिखता नहीं, हट्टा कट्टा दिखता हाँ है, हाँ पर तकलीफ है. हाँ, साथ में नहीं आते ना, जगह देख कर हम जल्दी बैठ जाते हैं. जो चकती रहता है वो पूरा नस पे ऐसा दाब करेगा ऐसा, तो ये पैर में झिंझिनाहट चालू हो जाता है. हाँ, दोनों में झिंझिनाहट होते हैं. हाँ. अंगार अंगार तरीके निकलते हो, फिर दुखते हैं. रिलैक्स रिलैक्स, मैंने किया है. हाँ, डरो मत. डरो मत. वो सेकंड म्हणजे